दादी समुंदर में तैर रही होती है। तभी उसे एक छोटी सी शार्क दिखाई देती है। वो उसे जल्दी से पकड़ लेती है और अपने घर ले आती है। घर के बाहर स्विमिंग पूल में वो शार्क को छोड़ देती है और उसमें बहुत सारा खाना डाल देती है। छोटी शार्क सारा खाना खा जाती है। धीरे धीरे वो बहुत बड़ी हो जाती है। अब गांव के लोग दूर दूर से शार्क को देखने आने लगते हैं, लेकिन कुछ हरामी लोग आते हैं और शार्क को पकड़कर ट्रक में बांध देते हैं शहर बेचने के लिए। तभी अचानक गांव में बाढ़ आ जाती है। लोग डूबने लगते हैं। चारों तरफ अफरा तफरी। ये सब देखकर शार्क ट्रक से कूद जाती है और गांव के सभी लोगों को अपनी पीठ पर बैठाकर बचा लेती है। लेकिन दादी एक कोने में खड़ी होकर चुपचाप रो रही होती है, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। छोप्लस।